औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम दोस्तों, क्या हाल हैं? ठीक ठाक हो? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। आइए आज हम आपको बाथरूम की टंकी लगाने का तरीका सिखाते हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। ये मैं टंकी का ऊपर वाला टापा खोल रहा हूँ। ये देखें, ये मैंने खोल लिया है। ये बीच में एक्सेसरी है। ये देखें, ये हम खोलकर इसको लगाएंगे। इसके नीचे लगेगी। ये इसकी सील भी है ब्लैक कलर की। ये इसके ऊपर एडजस्ट करेंगे। ये मैंने एडजस्ट कर लिया है इसको। तो ये नीचे वो एक नट लगा हुआ है, इसको हम खोलेंगे। ये देखें, हम खोल रहे हैं नट को। अब इसको ऊपर रखेंगे ऐसे बिल्कुल। ये देखें, ये देखते जाएं दोस्तों। ये फिर हम कैप जो है ना इसके ऊपर कस देंगे। ये देखें, ये देखें, हमने कस दिया कैप को। तो दोस्तों आपने वीडियो को बिल्कुल गौर से देखना है। तो अब हम जो है ना इसकी टंकी को लगाते हैं बाथरूम के ऊपर। फिर इसका लेवल भी करेंगे और निशान भी लगाएंगे। निशान लगाकर फिर हम ग्राइंडर मशीन से जो है ना वो इसके सुराख करेंगे। तो दोस्तों देखते जाएं। ये देखें, ये देखें, ये देखें, हमने टॉयलेट के ऊपर इसको रख दिया है। हमने ये देखें, ये देखते जाएं दोस्तों। ये देखें, हम अभी लेवल करने लगे। ये देखें, ये हमने लेवल कर लिया है। अब हम निशान लगाएंगे। ये देखें दोस्तों, निशान लग रहे हैं। ये हम अपने उतार के रख दी है। हम अब ड्रिल मशीन की मदद से हम इसको सुराख करेंगे। देखते जाएं दोस्तों, देखते जाएं। ये ड्रिल मशीन पकड़ ली है, इसके साथ हम ये सुराख करेंगे। हाँ, ये सुराख करेंगे। तो देखें दोस्तों, ये देखें, मैं सुराख कर रहा हूँ। ये देखें, एक सुराख तकरीबन हो चुका है। अब दूसरा हम करने लगे हैं। ये देखें दोस्तों, ये देखते जाएं दोस्तों। ये ड्रिल मशीन की मदद से हमने सुराख कर लिए हैं। ये दूसरा सुराख हो रहा है। ये देखते जाएं दोस्तों, ये देखते जाएं, देखते जाएं दोस्तों। ये देखो, ये देखो, ये मैं जो गट्टी हैं इसको लगा रहा हूँ। ये देखें, ये लग गई हैं, दूसरी भी लग गई है। ये देखते जाएं दोस्तों। बिल्कुल आपने इसी तरह जो है वो लगाना है। ये अब हम ऊपर हमने रख दिया है। अब अगली बारी आती है पेच लगाने की। तो दोस्तों ये हम स्क्रू लगाएंगे। स्क्रू की मदद से हम जो है ना वो इसको लगाएंगे। ये देखते जाएं दोस्तों, देखते जाएं, ये देखते जाएं। ये पेचकस की मदद से हम जो है ना वो स्क्रू टाइट करेंगे। ये देखें दोस्तों, ये देखें, ये देखते जाएं दोस्तों, ये देखते जाएं। हमने पेचकस की मदद से स्क्रू को टाइट किया। ये देखते जाएं दोस्तों, देखते जाएं, देखते जाएं। ये देखें दोस्तों, ये अब हमने उसको जहाँ पे पानी वाला पाइप लगना है उसको हमने खोल लिया है। ये देखें, हमने दूसरा पेज जो है ना वो लगाना है अभी इस वक्त। ये देखते जाएं दोस्तों, ये देखते जाएं। ये हमने निकाल लिया है। तो अब हम पेचकस की मदद से स्क्रू को टाइट करेंगे। ये देखें दोस्तों, ये देखते जाएं, देखते जाएं दोस्तों। ये देखें, हमने टाइट कर लिया है। ये भी हमने इसको टाइट कर ली। तो अभी ये देखें, हम इसको का सेंटर जो है ना वो दुरुस्त कर रहे हैं। ये देखते जाएं दोस्तों, ये देखें,
ये हम अभी जो है ना जो निकाला था इसका स्क्रू, उसको जो है ना वो हम अभी बंद करने लगे हैं। देखते जाएं दोस्तों, ये देखें, ये देखें दोस्तों, ये देखते जाएं, देखते जाएं, ये देखते जाएं दोस्तों, ये देखते जाएं दोस्तों, ये देखते जाएं दोस्तों, ये देखें, ये हमने कस लिया था उसको। तो ये देखें हम अभी ऊपर वाला टापा इसको लगा रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, आप शेयर और लाइक ज़रूर कर दिया करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। ये देखते जाएं दोस्तों, हम इसका ऊपर वाला टापा लगा रहे हैं। तो दोस्तों कैसी वीडियो बनी है, आप घर में ये बिल्कुल अच्छे तरीके से लगा सकते हो। ये देखें, ये आपने बिल्कुल इसी तरह लगाना है। तो दोस्तों दुआओं में याद रखिएगा। कैसे आपको वीडियो कैसी लगी है, तो दोस्तों दुआओं में बिल्कुल आपने याद रखिएगा। अगर चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ये अब हम इसकी टूटी को लगा रहे हैं। ये देखें, ये देखते जाएं, ये देखें, हमने टूटी को लगाना है, इसकी टूटी को। ये देखते जाएं दोस्तों। अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।